अब दो नियम से जो दुनिया बनी है, दो नियम क्या है इसमें जानते हो? मूलता तो प्रकृति और पुरुष है, लेकिन व्यवहारता मैं और मेरा। हम कुछ को जब मेरा कहते हैं तो मेरा वो मैं से संबंधित होता, बिना मैं का मेरा नहीं हो सकता। बिना मैं का मेरा कह सकते हो क्या? कोई कह सकता है? मैं न हो और मेरा हो ऐसा होता है? कभी नहीं होता। मैंने अपने साधन काल के अवस्था में छंद लिखे, वो पुस्तक है संत संदेश, उसमें मैंने एक पद में लिखा है, मैं और मेरे का अनुसंधान करने की प्रक्रिया में, स्थूल तन है पंचभूतों से बना जाना गया, सतरज मिलाकर इंद्रियों का तान भी ताना गया, चाचरी अनेकों भांति की है वासना कारण तहां, एक कार्य माया के सभी मैं ही नहीं मेरा कहां, मैं क्या अनुसंधान करूं? यदि मैं तुम्हें मिल जाए फिर तो मेरा तुम्हारा सार्थक हो जाएगा, लेकिन बिना जाने लोग मैं करते रहते हैं। इसलिए कबीर ने कहा, मैना जो मैना कही, एक मैना पक्षी है ना, सुना है? देखा भी होगा भारत में? नहीं देखा होगा, कभी भारत जाना देखना मैना। उसका नाम है मैना। मैना मैना माने मैं नहीं। मैना जो मैना कही, मोल हुआ 10-20। उन दिनों 10-20 बहुत कीमती चीज रही होगी जब कबीर दास जी थे। और मैं जो बकरा कहा जाए कटाया से। बकरे ने मैं कह करके उसकी दुर्गति हो गई, और मैना ने कहा मैं ना। तो मैं की तलाश करो, मैं क्या है, मैं का कोई अस्तित्व है? सही में यदि कोशिश करके देखोगे, ये ध्यान की एक प्रक्रिया और है, सांख्य प्रक्रिया। सांख्य प्रक्रिया में क्या होता है? एनालिसिस, ट्राई टू एनालाइज योर ओन सेल्फ, ट्राई टू सर्च योर आई एमनेस, व्हाट आई एमनेस इज। यू आर सेइंग ऑलवेज आई एम, व्हाट इज आई एम? Try to search there. Go inside and try to analyze. When you will analyze, you will find out that there is nothing individual. Your body is nothing but projection of divine energy. Body is nothing but bundle of atoms, you know. And secondly, if you want to understand, you can follow in this way. Body, what body is? Bundle of limbs. What limb is? Bundle of tissue. What tissue is? Bundle of cells. What cells is? Cell is bundle of atoms. And what atom is? Bundle of electron, proton, neutron. And what all these are? Only projection of energy. What energy is? That is beyond description. Ineffable. Nobody can describe that. You know, all negative adjectives are used only for description of energy. Energy is weightless, limitless, colorless, formless, you know, nameless, all negative adjective you can use only if you want to describe energy. Energy is beyond your reach. Only you are seeing projection of energy, effect of energy, not energy. Okay? Your intellect, your mind, your physical structure is only projection of energy. Nothing else. And energy is indivisible, because infinity can't be divided, and energy is infinite. So infinite energy is not indivisible energy. That is indivisible energy. Okay? As we are sitting here, we all are receiving, you know, oxygen from one source. And nobody can claim that this oxygen is mine. Can you? And can you survive yourself without oxygen? Whatever is more essential for your surviving, that is not your soul. Okay? Because that is divine, that is eternal, that is infinite.
Infinity is divine. Be aware about this fact. So whatever is divine, that is infinite. Whatever is infinite, that goes divine. So energy is divine. If energy is divine, energy is indivisible. And that very energy is the cause of your physical structure, your mental structure, your intellectual structure. How you can say that this is yours own? This is only divine. So your gross body, subtle body, causal body, all these bodies are only projection of one divine power. That is not yours own. And a little, you know, consciousness is twinkling in your Brahma Chakra. Very. Little spark in Veda we are reading. Rishi karte hain ki jaise prachanda agni jalti ho, usme bisphuling chote chote kaan nikalte hain. As your, you know, soul is like a spark of that effulgent light. And that spark is not related with your own self. That is spark of divine. So your self is only manifestation of divine, and your body is manifestation of divine energy. What is yours own? If you will analyze, you will find there is nothing yours. There is nothing individual. Okay? Whatever is, that is universal. This main ideology of Veda and Vedanta. Whatever is, that is universal, not individual. According to our culture, our philosophy, our dharma, we are part and partial of universe. But according to Western ideology, person is individual. Okay? Person is individual. Person is a unit of society. You know, according to this Western sociology, person is the unit of society, and collection of persons is called society. Then what is the cause of society? Person. If person is the cause of society, then, you know, effect can't be survived without cause. Due to that, these people are busy to survive their own self. Okay? Because they believe that person is the cause of society and cause must be survived. Okay? Because effect can't exist without cause. Due to that, in this culture, people are busy to survive their own self. But according to Indian tradition, we believe that if person is harmful for family, then you should shunt out. If family is harmful for village, that should be shunt out. If village is harmful for, you know, our nation, that village should be shunt out too. We are thinking about it in this way, because one is a part of others. Okay? So, theme of our ideology, cosmic is the root cause of our life, you know, not individual. There is pinda, there is anda, there is a, you know, rashtra, then there is virata. Okay? Pinda. Pinda means, Punjabi mein pind kate gaon ko, chote gaon ka naam pind ho. पिंड जो होता है वो जनपद का एक हिस्सा होता है, जनपद राष्ट्र का एक अंग होता है, राष्ट्र जो विराट का अंग है। हमारे यहां सोच में विराट से राष्ट्र है, राष्ट्र से फिर पिंड है, और पिंड से फिर व्यक्ति है। जब तक ये दृष्टि नहीं बनेगी, तब तक तुम दुनिया को अपने में देख ही नहीं सकते, अपने को दुनिया में नहीं देख सकते, तब तक यूनिटी एंड डाइवर्सिटी का दर्शन नहीं हो सकता। इफ यू आर नॉट अवेयर अबाउट यूनिटी एंड डाइवर्सिटी, हाउ यू कैन अचीव पीस? भगवान राम यही समझा रहे हैं कि माया मीन्स इल्यूजन हियर, माया मीन्स इल्यूजन, माया मीन्स मी साइंस, दैट माया इज नथिंग बट मैं और मोरा तोर तय माया, मैं और मेरा, तय और तेरा, यही माया का स्वरूप है। यही बस कीने जीवन काया, जिसने, जिस माया ने अनंत जीवों को अपने बस में कर रखा है, उसका यही स्वरूप है। कहा प्रभु इस माया से मुक्ति मिल सकती? बोले हाँ। कैसे भाई? कहा सरल उपाय, मैं और मोर
मैं और मेरा, यही है ना, तोर ट्राई टू ब्रेक इट, देन तय माया, तय माय तय हो गई माने खत्म हो गई, एनिहिलेटेड, मैं और मोर तोर तय माया जही बस कीने जीव निकाया, जही माया निकाया जीव बस कीने, तास रूप में और मोर ताही तोर माया तय बस आवर राम। यदि प्रेम प्रभु से चाहता, यदि प्रेम प्रभु से चाहता, अभिमान को तजता तरे, अभिमान को तजता तरे, दे छोड़ सब अभिमान नित अरमान नित, अरमान नित हरि नाम जप दिन रात रे, हरि नाम जप दिन रात रे, संसार के वैभव सभी, संसार के वैभव सभी, तू जान जलती आगरे, तू जान जलती आगरे, सुख सपन का त्याग रे, सुख सपन का प्रीति निशाय जागरे, प्रीति निशाय जागरे, नाते सभी तन से किए, नाते सभी तन से किए, माँ बाप पुत्र कलत्रये, माँ बाप पुत्र कलत्रये, साथी सहोदर अपन को, साथी सहोदर अपन को, भूला फिरे लखियत्रये, भूला फिरे लखियत्रये, व्यर्थ ही ममता किया, व्यर्थ ही ममता किया, अंत को संग लाग रे, अंत को संग लाग रे, तू देख आँखें खोल के, तू देख आँखें खोल के, प्रीति निशाय जाग रे, प्रीति निशाय जाग रे, प्यारे तुम्हारे प्रेम के, प्यारे तुम्हारे प्रेम के, जो पात्र हैं संसार में, जो पात्र है संसार में, वे जाएंगे सब एक दिन, वे जाएंगे सब एक दिन, गज के तुम्हें मझधार में, गज के तुम्हें मझधार में, साथी न होगा तन तेरा, साथी न होगा तन तेरा, इससे अधिक अनुराग रे, इससे अधिक अनुराग रे, भाग तनपुर छोड़ के, भाग तनपुर छोड़ के, प्रीति निशाय जागरे, प्रीति निशाय जागरे, तू तन नहीं तू मन नहीं, तू तन नहीं तू मन नहीं, ना इंद्रिया चित बुद्धि है, ना इंद्रिया चित बुद्धि है, प्राकृत गुणों के खेल में, प्राकृत गुणों के खेल में, भूला हुआ निज शुद्धि है, भूला हुआ निज शुद्धि है, करता नहीं तू कर्म का, करता नहीं तू कर्म का, अभिमान तन का त्याग रे, अभिमान तन का त्याग रे, पहचाने अपने आप को, पहचाने अपने आप को, प्रीति निशाय जाग रे, प्रीति निशाय जाग रे, ओम भूर्भुवस्व, ओम भूर्भुवस्व, सवितुर्वरेण्यम, सवितुर्वरेण्यम, भर्गो देवस्य धीमहि, भर्गो देवस्य धीमहि, द्यो यो नः प्रचोदयात्, द्यो यो नः प्रचोदयात्, सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कस्य दुःखभाग्भवेत्, मा कस्य दुःखभाग्भवेत्, ॐ पूर्णमदः, ॐ पूर्णमदः, पूर्णमिदं, पूर्णमिदं, पूर्णात् पूर्णमुदच्यते, पूर्णात् पूर्णमुदच्यते, पूर्णस्य पूर्णमादाय, पूर्णस्य पूर्णमादाय, पूर्णमेवावशिष्यते, पूर्णमेवावशिष्यते, ॐ शान्तिः।